हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। दोस्तों, शिक्षा के साथ स्वास्थ्य भी, इसी क्रम में मैं आज आपके लिए लेकर आया हूँ एक ऐसा पौधा जिसके बारे में आप भली भांति जानते हैं। दोस्तों, इसे गिलोय कहते हैं। यह पौधा बहुत ही गुणकारी है और बहुत सारी बीमारियों में लाभप्रद है। लेकिन दोस्तों, गिलोय का प्रयोग कैसे करें यह जानना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि कोई भी बीमारी तभी ठीक होती है जब हम किसी औषधि का नियम पूर्वक उसका उपयोग करते हैं। खाली ऐसे खा लेने से कोई बीमारी ठीक नहीं होती है। दोस्तों, अगर हमारे पास अलग अलग प्रकार की बीमारियां हैं तो हमें इसके उपयोग भी अलग अलग प्रकार से करने होंगे। तो दोस्तों, गिलोय का सेवन कैसे करना है? आप जानते हैं कि गिलोय का सेवन आपको रखेगा आजीवन स्वस्थ। गिलोय एक ऐसा पौधा है जो कि डेंगू, डायबिटीज़, पाचन तंत्र, आँख, एंटी एजिंग, गठिया, क्रॉनिक फीवर यानी पुराना बुखार, इम्यूनिटी बूस्टर, यौन इच्छा, अस्थमा और भी बहुत सारी ऐसी बीमारियां हैं जिनमें यह लाभकारी होता है। तो आइए दोस्तों, हम आपको बताते हैं कि इसका उपयोग कैसे करें। गिलोय का सही उपयोग आपको कैसे करना है, मैं आपको इस वीडियो में बताने चल रहा हूं। आप हमारे साथ वीडियो में अंत तक बने रहिए और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो दोस्तों, मालूम है आपको, गिलोय जिसे कहते हैं टिनोस्पोरा कार्डियोफोलिया एक प्रकार की बेल है, लता है, जो आमतौर पर जंगलों, झाड़ियों में पाई जाती है। प्राचीन काल से ही गिलोय को एक आयुर्वेदिक औषधि के रूप में इस्तेमाल किया जाता रहा है। गिलोय के फायदों को देखते हुए ही हाल के कुछ सालों से अब लोगों में इसके प्रति जागरूकता बढ़ी है और अब लोग गिलोय की बेल अपने घरों में लगाने लगे हैं। हालांकि अभी भी अधिकांश लोग गिलोय की पहचान ठीक से नहीं कर पाते हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि गिलोय की पहचान करना बहुत आसान है। इसकी पत्तियों का आकार पान के पत्तों जैसा होता है और इनका रंग गाढ़ा हरा होता है। आप गिलोय को सजावटी पौधे के रूप में भी अपने घरों में लगा सकते हैं। गिलोय को गुड़ची या गुरुच भी कहते हैं, अमृता आदि नामों से जाना जाता है। आयुर्वेद के अनुसार गिलोय की बेल जिस पेड़ पर चढ़ती है उसके गुणों को भी अपने अंदर समाहित कर लेती है। इसलिए नीम के पेड़ पर चढ़ी गिलोय की बेल को औषधि के लिहाज से सर्वोत्तम माना जाता है। इसे नीम गिलोय के नाम से भी जाना जाता है। गिलोय में पाए जाने वाले पोषक तत्व: गिलोय में गिलोइन नामक ग्लूकोसाइड और टीनोस्पोरिन, पामेरिन एवं टीनोस्पोरिक एसिड पाया जाता है। इसके अलावा गिलोय में कॉपर, आयरन, फास्फोरस, जिंक, कैल्शियम और मैग्नीज भी प्रचुर मात्रा में मिलते हैं। गिलोय के औषधीय गुण क्या है दोस्तों? आयुर्वेद के अनुसार गिलोय की पत्तियां, जड़ें और तना तीनों ही भाग सेहत के लिए बहुत गुणकारी हैं। लेकिन बीमारियों की इलाज में सबसे ज़्यादा उपयोग गिलोय के तने या डंठल का ही होता है। गिलोय में बहुत अधिक मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट पाए जाते हैं। साथ ही इसमें एंटी इन्फ्लेमेटरी और कैंसर रोधी गुण होते हैं। इन्हीं गुणों की वजह से यह बुखार, पीलिया, गठिया, डायबिटीज़, कब्ज, एसिडिटी, अपच, मूत्र संबंधी रोगों आदि में आराम दिलाती है। बहुत कम औषधियाँ ऐसी होती हैं जो वात, पित्त और कफ तीनों को नियंत्रित करती हैं। गिलोय उनमें से एक है। गिलोय का मुख्य प्रभाव टॉक्सिन, विषैले हानिकारक पदार्थ पर पड़ता है और यह हानिकारक टॉक्सिन से जुड़े रोगों को ठीक करने में भी असरदार भूमिका निभाती है। गिलोय का सेवन कैसे करें? सबसे महत्वपूर्ण बात यही है दोस्तों कि इसका सेवन कैसे करें। आज के समय में अधिकांश लोगों को गिलोय के फायदे तो पता हैं, लेकिन उन्हें गिलोय की सेवन विधि नहीं पता होती। आमतौर पर गिलोय का सेवन आप इन 3 रूपों में कर सकते हैं: गिलोय सत्व, गिलोय जूस या गिलोय स्वरस और गिलोय चूर्ण। आजकल बाजार में गिलोय सत्व और गिलोय जूस आसानी से उपलब्ध हैं। गिलोय के फायदे क्या हैं? गिलोय डायबिटीज़, कब्ज और पीलिया समेत कई गंभीर बीमारियों के इलाज में उपयोगी है। गिलोय या गुड़ुचि के गुणों के कारण ही आयुर्वेद में इसका नाम अमृता रखा गया है, जिसका मतलब यह है कि औषधि बिल्कुल अमृत समान है। आयुर्वेद के अनुसार पाचन संबंधी रोगों के अलावा गिलोय सांस संबंधी रोगों जैसे कि अस्थमा और खांसी से भी आराम दिलाने में काफ़ी फायदेमंद है। अब आइए देखते हैं कि इसका उपयोग हम डायबिटीज़ में कैसे करें।
विशेषज्ञों के अनुसार गिलोय हाइपोग्लाइसेमिक एजेंट की तरह काम करती है और टाइप 2 डायबिटीज़ को नियंत्रित रखने में असरदार भूमिका निभाती है। गिलोय जूस ब्लड शुगर के बढ़े स्तर को कम करती है, इंसुलिन का स्राव बढ़ाती है और इंसुलिन रेजिस्टेंस को कम करती है। इस तरह यह डायबिटीज़ के मरीज के लिए बहुत ही उपयोगी है। खुराक और सेवन का तरीका। डायबिटीज़ के लिए आप दो तरह से गिलोय का सेवन कर सकते हैं। गिलोय जूस 2 से 3 चम्मच गिलोय जूस 10 से 15 ml को 1 कप पानी में मिलाकर सुबह खाली पेट इसका सेवन करें। गिलोय चूर्ण आधा चम्मच गिलोय चूर्ण को पानी के साथ दिन में 2 बार खाना खाने के 1 से 1.5 घंटे बाद आप ले सकते हैं डायबिटीज़ के लिए। फिर दोस्तों आगे बढ़ते हैं और आप देख पा रहे हैं यहाँ पर गिलोय के डंठल को, ऐसा होता है गिलोय का डंठल। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। ये तो हम ऑलरेडी आपको बता चुके हैं, ये जो है रिपीटेड हो गया है पीडीएफ में। आइए फिर दूसरा बीमारी आता है डेंगू। अब ये है कि डेंगू में हम गिलोय का प्रयोग कैसे करें। डेंगू से बचने के घरेलू उपाय के रूप में गिलोय का सेवन करना सबसे ज़्यादा प्रचलित है। डेंगू के दौरान मरीज को तेज बुखार होने लगते हैं। गिलोय में मौजूद एंटीपायरेटिक गुण बुखार को जल्दी ठीक करते हैं, साथ ही यह इम्यूनिटी बूस्टर की तरह काम करती है, जिससे डेंगू जल्दी से आराम मिलता है। खुराक और सेवन का तरीका। डेंगू होने पर 2 से 3 चम्मच गिलोय जूस को 1 कप पानी में मिलाकर दिन में 2 बार खाना खाने से 1-1.5 घंटे पहले लें। इससे डेंगू से जल्दी आराम मिलता है। अपच की कंडीशन में क्या करें। अगर आप अपच या पाचन संबंधी समस्याओं जैसे कि कब्ज, एसिडिटी या अपच से परेशान रहते हैं तो गिलोय आपके लिए बहुत फायदेमंद साबित हो सकती है। गिलोय का काढ़ा पेट की कई बीमारियों को दूर रखता है, इसलिए कब्ज और अपच से छुटकारा पाने के लिए गिलोय का रोजाना सेवन करें। खुराक और सेवन का तरीका। आधा से 1 चम्मच गिलोय चूर्ण को गर्म पानी के साथ रात में सोने से पहले लें। इसके नियमित सेवन से कब्ज, अपच और एसिडिटी आदि पेट से जुड़ी समस्याओं से जल्दी आराम मिलता है। फिर आता है खांसी। अगर कई दिनों से आपकी खांसी ठीक नहीं हो रही है तो गिलोय का सेवन करना फायदेमंद हो सकता है। गिलोय में एंटी एलर्जी गुण होने के कारण यह खांसी से जल्दी आराम दिलाती है। खांसी दूर करने के लिए गिलोय के काढ़े का सेवन करें। खुराक और सेवन का तरीका। खांसी से आराम पाने के लिए गिलोय का काढ़ा बनाकर शहद के साथ उसका सेवन करें। इसे दिन में 2 बार खाने के बाद लेना ज़्यादा फायदेमंद रहता है। फिर आता है बुखार। गिलोय या गुड़ूची में ऐसे एंटीपायरेटिक गुण होते हैं जो पुराने से पुराने बुखार को भी ठीक कर देती है। इसी वजह से मलेरिया, डेंगू और स्वाइन फ्लू जैसी गंभीर रोगों में होने वाले बुखार से आराम दिलाने के लिए गिलोय के सेवन की सलाह दी जाती है। खुराक और सेवन का तरीका ये है कि बुखार से आराम पाने के लिए गिलोय यानी घनबटी 1-2 टेबलेट पानी के साथ दिन में 2 बार खाने के बाद लें। इम्यूनिटी बढ़ाने में सहायक। बीमारियों को दूर करने के अलावा शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाना भी गिलोय के फायदे में शामिल है। गिलोय सत्व या गिलोय जूस का नियमित सेवन शरीर की इम्यूनिटी पावर को बढ़ाता है, जिससे सर्दी जुकाम समेत कई तरह की संक्रामक बीमारियों से बचाव होता है। खुराक और सेवन का तरीका। गिलोय इम्यूनिटी बूस्टर की तरह काम करती है। इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए दिन में 2 से 3 चम्मच गिलोय जूस का सेवन करें। फिर पीलिया के मरीजों को गिलोय के ताजे पत्तों का रस पिलाने से पीलिया जल्दी ठीक होता है। इसके अलावा गिलोय के सेवन से पीलिया में होने वाले बुखार और दर्द से भी आराम मिलता है। गिलोय स्वरस के अलावा आप पीलिया से निजात पाने के लिए गिलोय सत्व का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। खुराक और सेवन का तरीका। 1 से 2 चुटकी गिलोय सत्व को शहद के साथ मिलाकर दिन में 2 बार नाश्ते या कुछ खाने के बाद ले लें। एनीमिया की कंडीशन में शरीर में खून की कमी होने से कई तरह के रोग होने लगते हैं, जिनमें एनीमिया सबसे प्रमुख है। आमतौर पर महिलाएं एनीमिया से ज़्यादा पीड़ित रहती हैं। एनीमिया से पीड़ित महिलाओं के लिए गिलोय का रस काफ़ी फायदेमंद है। गिलोय का रस का सेवन शरीर में खून की कमी को दूर करती है और इम्यूनिटी क्षमता को मजबूत बनाती है। खुराक और सेवन का तरीका। 2 से 3 चम्मच 10 से 15 मिलीलीटर गिलोय जूस को शहद या पानी के साथ दिन में 2 बार खाने से पहले लें। त्वचा के लिए गुणकारी। गिलोय त्वचा संबंधी रोगों और एलर्जी को दूर करने में भी सहायक है। आर्टिकेरिया में त्वचा पर होने वाले चकत्ते हों या चेहरे पर निकलने वाले कील मुहासे, गिलोय इन सबको ठीक करने में मदद करता है।
इस्तेमाल करने का तरीका यह है कि त्वचा संबंधी समस्याओं से आराम पाने के लिए गुड़ची या गिलोय के तने का पेस्ट बना लें और इस पेस्ट को सीधे प्रभावित हिस्से पर लगाएं। यह पेस्ट त्वचा पर मौजूद चकत्ते, कील मुहासों आदि को दूर करने में सहायक है। गठिया रोग। गिलोय में एंटी अर्थराइटिक गुण होते हैं। इन्हीं गुणों के कारण गिलोय गठिया से आराम दिलाने में कारगर होता है। खासतौर पर जो लोग जोड़ों के दर्द से परेशान रहते हैं उनके लिए गिलोय का सेवन करना काफ़ी फायदेमंद रहता है। खुराक और सेवन का तरीका। गठिया से आराम दिलाने में गिलोय जूस और गिलोय का काढ़ा दोनों ही उपयोगी हैं। अगर आप गिलोय जूस का सेवन कर रहे हैं तो 2 से 3 चम्मच 10 से 15 मिलीलीटर गिलोय जूस को 1 कप पानी में मिलाकर सुबह खाली पेट इसका सेवन करें। इसके अलावा अगर आप काढ़े का सेवन कर रहे हैं तो गिलोय का काढ़ा बनाकर उसमें शहद मिलाएं और दिन में 2 बार खाने के बाद इसका सेवन करें। फिर आता है अस्थमा। गिलोय में एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण होने के कारण यह सांसों से संबंधित रोगों से आराम दिलाने में प्रभावशाली है। गिलोय या गुड़ची कफ को नियंत्रित करती है, साथ ही साथ इम्यूनिटी पावर को बढ़ाती है, जिससे अस्थमा और खांसी जैसे रोगों से बचाव होता है और फेफड़े स्वस्थ होते हैं। खुराक और सेवन का तरीका। अस्थमा से बचाव के लिए गिलोय चूर्ण में मुलेठी चूर्ण मिलाकर शहद के साथ दिन में 2 बार इसका सेवन करें। यह मिश्रण सांसों से जुड़ी अन्य समस्याओं से आराम दिलाने में भी कारगर है। लीवर के लिए फायदेमंद। अधिक शराब का सेवन लीवर को कई तरीकों से नुकसान पहुंचाता है। ऐसे में गुड़ची सत्व या गिलोय सत्व का सेवन लीवर के लिए टॉनिक की तरह काम करता है। यह खून को साफ करती है और एंटीऑक्सीडेंट एंजाइम का स्तर बढ़ाती है। इस तरह यह लीवर के कार्यभार को कम करती है और लीवर को स्वस्थ रखती है। गिलोय के नियमित सेवन से लीवर संबंधी गंभीर रोगों से बचाव होता है। खुराक और सेवन का तरीका यह है कि 1 से 2 चुटकी गिलोय सत्व को शहद के साथ मिलाकर दिन में 2 बार इसका सेवन करें। तो दोस्तों ये रहा जो है गिलोय और गिलोय के पौधे और गिलोय के फायदे। तो निश्चित रूप से गिलोय जो है बहुत ही गुणकारी है। आप भी जानते होंगे, आपने सुना भी होगा, गिलोय आपने देखा भी होगा। लेकिन अगर आप इसका प्रयोग नहीं कर रहे हैं तो आप इसका प्रयोग करना शुरू कर दीजिए, क्योंकि यह आपके लिए बहुत ही फायदेमंद होने वाला है। तो दोस्तों अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि मैं अपने चैनल पर ऐसे ही उपयोगी वीडियोस आपके लिए डालता रहता हूँ। मिलूंगा आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।